अगर आपके पास लावा O2 है, O1 है, तो उसके अंदर आप अपने फ़ोन में सिस्टम साउंड की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। सिस्टम साउंड होता क्या है, जैसे कि किसी भी चीज़ को आप टच करते हो, जैसे कि टिक टिक की आवाज़ आती है, या फिर किसी को आप नंबर मिलाते हो तो ऐसे टू टू की आवाज़ आती है। तो इस साउंड को भी आप अपने फ़ोन से कैसे बंद कर सकते हो, या फिर जब भी आप अपने फ़ोन को लॉक करते हो तो इस तरह से आपके फ़ोन में साउंड आता है। तो इस साउंड को कैसे बंद कर सकते हैं या फिर कैसे ऑन कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है उसके लिए सेटिंग पे, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको टैप कर लेना है। नीचे एक साइड जाना है सबसे लास्ट में, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा फर्स्ट पे डिफ़ॉल्ट डायल पैड टून्स, इसको जाके आप बंद कर लेंगे। इससे क्या होता है कि जब भी आप किसी को नंबर मिलाते हो, टू टू की जो आवाज़ आती है वो आपके फ़ोन से बंद हो जाएगी। बाकी किसी चीज़ को आप टच करते हो जो टिक टिक की आवाज़ आती है, यहाँ पर आपको दिख जाए टैप एंड क्लिक साउंड, इसको जाके आपको बंद कर देना है। अब यहाँ पर आता है आपका स्क्रीन लॉक साउंड, इसको भी जाके आपको बंद कर लेना है। अलाउ शो आइकन व्हेन इन वाइब्रेशन मोड, इसको जाके आप बंद कर लेंगे। बाकी चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन, इसको जाके आप ऑन करके रखिएगा, यानी कि सारे ऑप्शन डिजेबल करके रखना है। ये वाला ऑप्शन को सिर्फ आपको ऑन कर देना है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।